अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल ब्रो फूड सीक्रेट्स। जैसे ही सर्दी शुरू होती है, कफ एंड कोल्ड के मसाइल जो हैं वो शुरू हो जाते हैं। अदरक से नेचुरल रेमेडीज़ बनाएंगे। अदरक जो है हमारे जिस्म में हड्डियों के लिए बहुत मुफीद है। आइए अब हम इसे रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। 100 ग्राम अदरक ले लेंगे। इस तरीके से कांटा चम्मच लगा के इसे स्लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। चारों साइडों से इसे अच्छे तरीके से भून लेंगे, रोस्ट कर लेंगे अच्छे तरीके से। फ्लेम जो है वो बिल्कुल स्लो रखेंगे, तेज़ आंच पे इसे बिल्कुल नहीं भूनेंगे। अदरक हड्डियों के लिए भी बहुत ही मुफीद है। जैसे ही सर्दी शुरू हो जाती है, गले के जो मसाइल हैं वो शुरू हो जाते हैं। स्लो फ्लेम पे इसे रोस्ट करेंगे, हाई फ्लेम पे इसे रोस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे आप इसे रोस्ट करेंगे तो ये अंदर से कच्ची रह जाएगी, अंदर तक जो है वो रोस्ट नहीं होगी। इसलिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसे रोस्ट करेंगे। अदरक जो है वो अच्छा सा रोस्ट हो चुकी है। ये देखें, चारों साइडों से अच्छा सा रोस्ट हो चुकी है। अब इसको चम्मच से निकाल लेंगे। अब एक बाउल में पानी ले लेंगे और इसे उसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। अच्छे तरीके से मसल के इसको धो लेंगे। धोने के बाद छुरी के साथ इसका छिलका जो है वो उतार लेंगे। इजीली इसका छिलका जो है वो उतर जाएगा। छिलका उतारने के बाद छोटे क्यूब्स में कटिंग कर लेंगे। अदरक को बारीक क्यूब्स में कटिंग कर लिया। अब इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे या ग्राइंड कर लें। अदरक की पेस्ट तैयार है। स्लो फ्लेम पे पैन को रख देंगे चूल्हे पे। 1 चम्मच देसी घी का इसके अंदर ट्रांसफ़र करेंगे। घी जो है वो मेल्ट हो चुका है। अब इसके अंदर जो हमने अदरक की पेस्ट तैयार की थी इसके अंदर डाल देंगे। इसको 1 से 2 मिनट अच्छे तरीके से भून लेंगे। इसको जलाना नहीं है, क्योंकि स्लो फ्लेम पे इसको रोस्ट करना है। सौ ग्राम मैंने अदरक ली थी और 200 ग्राम गुड़ इसके अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। आप चाहें तो इसके अंदर शक्कर भी डाल सकते हैं। मैंने गुड़ को पीस लिया और इसके अंदर डाल दिया। 200 ग्राम गुड़ है। गुड़ आहिस्ता आहिस्ता मेल्ट होना शुरू हो चुका है। 1/2 चम्मच इसके अंदर काली मिर्च पाउडर जाएगा। 1/2 चम्मच नमक, काला नमक इसके अंदर डाल देंगे और 1/4 टीस्पून जो है वो हल्दी इसके अंदर डालेंगे। अब इसको अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। हल्दी और काली मिर्च जो है वो खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। आप देख सकते हैं गुड़ जो अच्छा सा मेल्ट हो गया है। सभी चीज़ें इसके अंदर अच्छा सा मिक्स हो गई हैं। अब इसको फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। अब इसे चेक कर लेंगे, जितना हमारा हाथ बर्दाश्त कर सके। हाथ को थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। इस तरीके से घुमा के इसको बाउल की शक्ल में तैयार कर लेंगे। बड़ों के लिए बड़े और बच्चों के लिए छोटे बाउल्स बनाएंगे। बाउल को इस तरीके से इसके अंदर डाल देंगे और
तरीके से। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, साथ ही लगे बेल के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मेरी आइंदा आने वाली नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी किया करें। अदरक कैंडी बनके तैयार है। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ ही अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।